नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर हिम्मत श्रीवास्तव आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे चैनल पे। दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं इन्फ्लुएंजा के बारे में। दोस्तों असल इन्फ्लुएंजा इतनी ज़्यादा फैली हुई है, लोग इतना ज़्यादा परेशान है लेके सर्दी जुकाम से, खांसी से, बुखार से और इन्फ्लुएंजा वायरस से लोग बहुत डरे हुए हैं कि कहीं मुझे हो ना जाए। और लोग दोस्तों अगर किसी को इन्फ्लुएंजा हो भी रही है तो बहुत लंबे टाइम तक लोग परेशान रह रहे हैं। दोस्तों ऐसे में हमारे होम्योपैथिक में एक दवा आती है जिससे इसका हम रोकथाम कर सकते हैं, जिससे इसमें बचाव कर सकते हैं और इन्फ्लुएंजा जैसे सिम्टम्स, इन्फ्लुएंजा जैसे लक्षण आपको कभी नहीं होने पाएंगे। दोस्तों एक दवा हमारे पास आती है इन्फ्लुएंजीनम 200, या एक ऐसी दवा है दोस्तों जिसका डोज अगर हम दो बूंद लेते हैं तो निश्चित रूप से हमारी इन्फ्लुएंजा की जो बीमारी है, इन्फ्लुएंजा के जो सिम्टम्स हैं वो हमारे खत्म हो जाएंगे और ऐसी प्रॉब्लम हमको कभी नहीं होने पाएगी और हमारी जो शरीर है इन्फ्लुएंजा से प्रतिरक्षा प्रणाली हमारी मजबूत हो जाएगी।